الحمد لله كفى والصلاة على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كاف ها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا اذ نادى ربه نداء خفيا صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اول صلاح هذه الامه باليقين والزهد واول فسادها بالبخل والامل او كما قال صلى الله عليه وسلم. میرے بھائیو محترم بزرگوں اور دوستو, سیرت طیبہ کے عنوان سے بات چل رہی ہے. سرزمین مکہ پر جو حالات آ رہے تھے اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والوں پر, ان کا تذکرہ چل رہا ہے. سن 5 نبوی کی بات چل رہی ہے. سن 5 نبوی کے اندر جہاں بہت سے معاملات اور بہت سے واقعات پیش آئے, صحابہ کرام پر اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر حالات کے, ایک واقعہ ان میں یہ بھی پیش آیا تھا کہ مکہ کے بڑے بڑے سردار ابو لہب, ابو جہل, عتبہ, شیبہ, عقبہ ابن ابی معیط, جو مکہ کے چوٹی کے سردار مانے جاتے تھے, مکہ کے بڑے بڑے سردار, آپ کے چاچا ابو طالب کے پاس آئے, کیونکہ آپ ابو طالب کی کفالت میں تھے. ابو طالب سے آ کر کہا کہ دیکھو ابو طالب, تم تو جانتے ہو کہ تمہارا بھتیجا جس دین کو لے کر آیا ہے اس دین کی وجہ سے کیا حالات بن گئے ہیں, تو اس لیے تمہارے بھتیجے کے اور ہمارے درمیان میں تم کوئی فیصلہ کر دو. ہماری پیشکش ان کے لیے یہ ہے, اگر وہ حکومت چاہتے ہیں تو ہم حاکم بنا دیں انہیں, سلطنت چاہتے ہیں تو بادشاہ بنا دیں انہیں, مال چاہتے ہیں تو سب سے زیادہ مالدار بنا دیں انہیں, حسین اور جمیل عورت سے نکاح چاہتے ہیں تو وہ کرا دیں. اسباب کی لائن سے اور اسباب کی دنیا میں جو تمہارے بھتیجے چاہتے ہیں وہ ہم ان کو پیش کر دیں, آج تم ہمارے اور ان کے درمیان میں فیصلہ کر دو تاکہ یہ معاملہ ختم ہو جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب نے بلوایا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے کر آئے, تو ابو طالب نے مکہ کے لوگوں نے جو بات رکھی تھی وہ ساری بات آپ کے سامنے رکھی کہ میرے بھتیجے جس دین کو تم لے کر آئے ہو اس دین کی دعوت کو بند کر دو, ان کی یہ پیشکش ہے, تم جو چاہو گے وہ یہ دے دیں گے, حکومت, سلطنت, مالداری, جو تمہیں چاہیے وہ یہ دے دیں گے, لیکن تم اپنے اس دین کی دعوت کو بند کر دو. تو آپ کے دل کے اندر ایک خیال پیدا ہوا, آپ کے دل میں ایک بات آئی, آپ نے سوچا کہ میرے چاچا جو میری ذمہ داری کو نبھا رہے تھے, میرے چاچا جو میری ذمہ داری کو اٹھا رہے تھے, شاید میرے چاچا اس ذمہ داری سے ہاتھ کھینچ رہے ہیں اور شاید میری ذمہ داری کو چھوڑ رہے ہیں. تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, لیکن کیونکہ آپ اللہ کے نبی تھے, اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے تھے, اللہ کے احکامات کو پہنچانا آپ کی ذمہ داری تھی. اللہ نے قرآن میں کہا, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ. اے نبی جی, اے رسول, جو اللہ نے احکامات آپ کو دیے ہیں, جو احکامات, جو پیغامات آپ کی طرف پہنچائے ہیں, بلغ ما انزل الیک من ربک, آپ اللہ کی طرف سے جتنے احکامات آپ کو دیے وہ امت تک پہنچائے. فَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, اگر آپ نے ایسا نہیں کیا, آپ نے اللہ کے احکاماتوں کو نہیں پہنچایا, آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا. اسی لیے مفسرین نے اس آیت کی تفسیر کے اندر لکھا ہے کہ اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام احکامات پہنچا دیے, صرف کوئی ایک حکم باقی رہ گیا جو نہیں پہنچایا, تو آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا. یہی وجہ تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر صحابہ کرام کی جماعت سے کہہ رہے ہیں, بتاؤ تو صحیح وہ جو دین اللہ نے مجھے دیا تھا کیا وہ دین میں نے تم تک پہنچا دیا؟ سارے صحابہ نے ایک زبان ہو کر کہا تھا, آپ نے دین کو پہنچایا ہی نہیں بلکہ آپ نے تو دین کا حق ادا کر دیا. آپ نے فرمایا تھا جو یہاں پر موجود ہیں وہ اس دین کو غائبین تک پہنچائے.
अपने सारा का सारा दीन पहुँचाया। अल्लाह ने हुक्म किया फ़ैल लम तफ़अल फ़मा बल्लग़्त रिसालता, अगर आपने अहकामात नहीं पहुँचाए नबी जी तो आपने रिसालत का हक़ अदा नहीं किया। तो इसलिए आप अलैहिस्सलाम को तो अपनी बात पहुँचानी है, अल्लाह का हुक्म था। ये लोग माल पेश कर रहे हैं आपके सामने, असबाब पेश कर रहे हैं, आपकी आंखों से आंसू आ रहे थे, लिखा है किताबों के अंदर कि आपकी आंखों से आंसू आ रहे थे और आपकी ज़बान मुबारक के ऊपर ये अल्फाज थे। आपने कहा था अपने चाचा से, मेरे चाचा मेरी बात आप भी सुने और ये भी सुने, ये दुनिया के वो सारे असबाब मुझे पेश कर रहे हैं जो इनकी मिल्कियत के अंदर हैं, या ये कि जो मुझे पेश कर सकते हैं, ये माल मुझे जमा करके दे सकते हैं, निकाह मेरा करा सकते हैं, सल्तनत मुझे दे सकते हैं, हाकिम मुझे बना सकते हैं, ये तो इनके इख्तियार में है। मेरे चाचा मेरी बात को आप सुने, वल्लाही लव वज़ा उश्शम्स फ़ी यमीनी वल क़मर फ़ी यसारी अला नतरुक हाज़ल अम्रा मा तरक्तुहु हत्ता अमूत। मेरे चाचा अल्लाह की कसम, जो चीज़ इनके इख्तियार में नहीं है, वो चाँद जो सारी दुनिया को रोशन करता है, वो सूरज जो सारी दुनिया को रोशनी पहुँचाता है, मेरे चाचा एक हाथ में मेरे सूरज ला कर रखें और एक हाथ में मेरे चाँद ला कर रखें और मुझसे ये कहें अल्लाह के दीन की मेहनत को छोड़ दो, तो अल्लाह की कसम मैं अल्लाह के दीन की मेहनत को नहीं छोड़ सकता, हत्ता अमूद, यहाँ तक कि मेरी जान चली जाए, दुनिया से चला जाऊँ, मेहनत को नहीं छोड़ सकता। सारी इंसानियत को बताया है जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन जुमलों के अंदर, देखो मेरी उम्मत, अगर कोई तुम्हारी तरफ माल को असबाब को पेश करे और तुमसे कहे अल्लाह के दीन का सौदा कर देना, अल्लाह के दीन की मेहनत को छोड़ देना, माल की बुनियाद पर बिक जाना, असबाब की बुनियाद पर बिक जाना, तो मेरी इस बात को याद कर लेना, वल्लाही लव वज़ऊ शम्स फ़ी यमीनी वल क़मर फ़ी यसारी, चाँद और सूरज तुम्हारे कदमों में ला कर डाल दिए जाएँ, फिर भी तुम अल्लाह के दीन की मेहनत को मत छोड़ना, अल्लाह के दीन की मेहनत करते रहना। जैसे मैं मेरे अज़ाइम के अंदर पक्का हूँ, मेरे इरादों में मेरा यकीन और मेरा मैं पुख्ता हूँ, ऐसे तुम भी ज़िंदगी गुजारना, दीन के और ईमान के सौदे मत करना, मामूली मामूली आज़ार के ऊपर अल्लाह के दीन की मेहनत को तरक मत करना। याब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमा, तो अबू तालिब ने उन मक्का वालों से कहा था कि जाओ तुम यहाँ से चले जाओ और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा था मेरे भतीजे जा, तुझे जो मेहनत करनी है कर, मैं तेरा कभी भी साथ नहीं छोड़ूंगा यहाँ तक कि मेरी जान चली जाए, तेरी बात हक है। यही सन 5 नबवी का मामला था कि जहाँ पर ये सारे मामलात हो रहे थे। सन 5 नबवी के अंदर जब मक्का के अंदर बड़े हालात आ गए, मर्दों पर भी जुल्म है औरतों पर भी जुल्म है, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा था कि तुम हबशा की तरफ हिजरत कर कर जाओ। सबसे पहली जो हिजरत हुई है उसके अंदर 12 मर्द और 4 औरतें हैं। उन 12 मर्दों के अंदर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु और उन 4 औरतों के अंदर हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की बीवी हैं। उन्होंने हिजरत करी हबशा की तरफ। आप अलैहिस्सलाम ने हज़रत उस्मान के लिए फ़रमाया था, लूत अलैहिस्सलाम के बाद ये सबसे पहला घराना है जो हिजरत कर रहा है, हबशा पहुँच गया। उधर मुसलमान 12 मर्द और 4 औरतें हबशा में पहुँचे, इधर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहने काबा के अंदर हैं। आपने नियत बानी, अल्लाहु अकबर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। और सूरह नजम की तिलावत शुरू करी आपने, والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى। आप सूरह नजम की तिलावत कर रहे हैं, मुसलमान हतीम के पास बैठे हैं, अल्लाह के कुरान को सुन रहे हैं, दिलों पर वो कुरान असर कर रहा है। मुशरिकीन हतीम के पास बैठे हैं, अल्लाह के कुरान को सुन रहे हैं, आंखों से आंसू बह रहे हैं। मुशरिकीन भी कुरान को सुन रहे थे, मुसलमान भी कुरान को सुन रहे थे। आप पूरी सूरत पढ़ते चले गए हत्ता कि आप उस आयत पे पहुंच गए जो सबसे आखिरी आयत है, जिसमें हुकूम है कि अल्लाह की इबादत करो और अल्लाह को सजदा करो। आयत सजदा आपने तिलावत करी और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे के अंदर चले गए, मुसलमान भी सजदे में चले गए। जो अल्लाह के मुनकिर थे, अल्लाह को नहीं मानते थे, कुरान सुनकर उनके दिल ऐसे नरम हो गए, ना चाहते हुए वो सब भी लोग सज्दे के अंदर चले गए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत नकल की है
जिसके अंदर ये वाकया नकल किया है कि जो अल्लाह के मुनकिर थे कुरान सुनकर वो भी सजदे के अंदर चले गए। कुरान दिलों पर असर करता है, कुरान अल्लाह की हिदायत की किताब है। कुरान ये नहीं है कि आंखों से लगाया और रख दिया, जुल्दान में बंद किया और रख दिया, माथे पे लगाया और रख दिया, कोई मरा तो उसको हवा दी और रख दिया, कसम लेने का मामला आया तो कुरान की कसम खाया और रख दिया, जहेज के अंदर दिया और कुरान को रख दिया, तावीज़ के ज़रिए से धो धो के पिलाया और कुरान को रख दिया, दम किया और कुरान को रख दिया, या ये समझा कि कुरान वजीफ़े की किताब है। हम तो ये समझते हैं कि कुरान वजीफ़े की किताब है, हालांकि कुरान तो हिदायत की किताब है। आदमी इस जस्तजू के अंदर है, मेरे सर में दर्द होता है तो कौन सी आयत पढ़ूँ, मेरे पेट में दर्द होता है तो कौन सी आयत पढ़ूँ, मेरे जादू होता है तो कौन सी आयत पढ़ूँ, जिन्नात का असर होता है तो कौन सी आयत पढ़ूँ, कारोबार नहीं चलता तो कौन सी आयत पढ़ूँ। खुदा की कसम इन आयतों से जरूर भी जरूर फायदा होता है, लेकिन कुरान का मकसद हुदल्लिल मुत्तकीन हुदल्लिल आलमीन, हिदायत है मुत्तकीन के लिए और हिदायत है सारे आलम के लिए। ये सिर्फ चूमने की किताब नहीं है, ये सिर्फ माथे पे लगाने की किताब नहीं है, ये सिर्फ रमजानों में पढ़ने की किताब नहीं है, ये सिर्फ कसम लेने की किताब नहीं है, कसम देने की किताब नहीं है। खा कुरान की कसम तूने ऐसा किया था या नहीं किया था, ये सिर्फ इसकी किताब नहीं है। ये कुरान तो पढ़ा जाता था, लोग हिदायत को कबूल करते थे। अब मुअर्रिखीन के देखें क्या लिखते हैं मुअर्रिखीन। मुअर्रिखीन ने लिखा है जब ये सूरत अल्लाह के नबी ने पढ़ी और आप अलैहिस्सलाम सजदे में चले गए, सहाबा भी आपके साथ जो वहाँ मौजूद थे वो सजदे में चले गए, जो अल्लाह के मुनकिर थे वो भी सजदे में चले गए सिवाय तीन शख्सों के, वलीद, उमैया और उतबा, इन तीन शख्सों के अलावा सब सजदे में चले गए। यूँ कहा जितने सजदे में चले गए थे अल्लाह ने सबको हिदायत दे दी थी, सबको हिदायत दी। ये कुरान हिदायत की किताब है, हुदल्लिल मुत्तकीन, इस कुरान के अंदर हिदायत है मुत्तकीन के लिए। ये सहाबा इकराम सजदे के अंदर चले गए और जो लोग चले गए अल्लाह ने उनको भी हिदायत दे दी। ये पहली हफ्शा की हिजरत है सहाबा की, 12 मर्द, 4 औरतें वहाँ मौजूद हैं। और फिर दूसरी हफ्शा की हिजरत हुई सहाबा इकराम की सन 6 के अंदर, उसमें 82 मर्द और 18 औरतें उस हफ्शा की हिजरत के अंदर मौजूद हैं। इन सब की तरफ से नुमाइंदे हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु को अल्लाह के नबी ने तय किया, जिनको एक ख़त दिया था अल्लाह के नबी ने कि तुम हफ्शा जा रहे हो, नज्जाशी बादशाह को मेरी तरफ़ से ये ख़त देना। सहाबा जब वहाँ पहुँच गए, वहाँ चैन और सुकून के साथ रहने लगे, मालूम हुआ था सहाबा को कि हफ्शा का जो बादशाह है वो आदिल है, उसके यहाँ इंसाफ है, वहाँ जुल्म नहीं होता। अल्लाह के नबी ने हुक्म किया था तुम हफ्शा की तरफ हिजरत कर जाओ। लेकिन जो लोग मक्का में दुश्मन थे सहाबा के, उनको चैन नहीं आया, उन्हें यहाँ भी सुकून नहीं मिला। एक वफ्त, एक जमात तैयार करी, अमर इब्ने आस, अब्दुल्ला इब्ने रबिया, ये दोनों उस जमात के सरदार मुंतखब किए गए और ये सारी जमात हफ्शा गई, बहुत सारे हदिये लेकर गए। बादशाह के पादरी जितने भी थे उन सबको हदिये और रिश्वत दी और उन्हें अपनी बातों के अंदर लिया कि हम जो बादशाह के यहाँ पर बात कहें तुम उसमें हाँ में हाँ करना। कहा कि ठीक है, ऐसा ही करेंगे। बादशाह के पास गए, बादशाह से कहा कि हमारी कौम के कुछ नादान लोग हैं, कुछ नासमझ लोग हैं, कुछ गुलाम हैं जो तुम्हारे इलाके में आकर रहने लग गए, अपने आबा और अजदाद के दीन को छोड़ दिया, तुम्हारा भी दीन इख्तियार नहीं किया, ईसाइयत को भी इख्तियार नहीं किया, आबा और अजदाद के दीन को छोड़कर आ गए, तुम्हारे यहाँ रह रहे हैं, तुम्हें इसका इल्म नहीं है। उनके घर वालों ने हमें भेजा है उनको लेने के लिए, वो तो नादान है, हम समझदार हैं। सहाबा को कहा करते थे आमिनू कमा आमन अन्नास, ऐसे ईमान लेकर आए जैसे ये लोग ईमान लेकर आए, अनुमिनू कमा आमन सुफहा, जैसे ये बेवकूफ़ ईमान लेकर आए। सहाबा को बेवकूफ़, अबू बकर को, उमर को, उस्मान को, इनको बेवकूफ़ कहा करते थे मुनाफिकीन और कुफ्फार मुशरिकीन, इनके जैसे ईमान लेकर आए, नादान लोग हैं, इनके आबा व अजदाद ने हमें भेजा है, इन्हें हमारे हवाले कर दें। बादशाह ने कहा मैं तहकीक करूँगा फिर और फिर उसके बाद तुम्हारे हवाले करूँगा। इस जमात को बुलाया सहाबा की, इस जमात के सरदार हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु आगे आए। हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु से नज्जाशी ने पूछा जिस नए दीन की ये लोग बात कर रहे हैं कि तुमने नया दीन कबूल कर लिया, वो कौन सा दीन है, क्या मामला है तुम्हारा, मुझे बताओ। हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक तकरीर की थी बादशाह के दरबार में,
कहा था बादशाह कुन्ना कौमन जाहिलिया, हम तो जहालत वाले थे, नअबुदुल असनाम बुतों की इबादत करते थे, वनअकुलुल मैता मुर्दारों को खाया करते थे, वनसीउल जवार पड़ोसियों को सताया करते थे, वनअतिल फवाहिश फहाशी और उरियानी हमारे अंदर आम थी, वनक्तुल अरहाम रिश्तेदारियों को तोड़ना रिश्ते नातों को तोड़ना ये हमारे अंदर आम था। अल्लाह ने हम पर रहम किया, करम का मामला किया, हम में से एक नबी को भेजा जो एक अल्लाह की इबादत देता, एक अल्लाह की इबादत का हुक्म देता है, अल्लाह की वहदानियत की तरफ बुलाता है, बुतों की इबादत से हमें रोकता है, सिला रहमी का हुक्म करता है, रिश्ते नातों को जोड़ने का हुक्म करता है, अमानतदारी का हुक्म करता है, वादों को पूरा करने का हुक्म करता है, सच्चाई का हुक्म करता है, यतीम के माल को नाहक खाने से हमें रोकता है। बादशाह हमने उसके कलमे को कबूल कर लिया, उसके दीन को कबूल कर लिया, जुल्म सितम हम पर होने लगा, हुआ ये कि लोग हमारे मुखालिफ हो गए, हमें आँख के अंगारों पर लिटाया जाता है, गर्म सलाखों से हमें दागा जाता है, हमारी गर्दनों में पट्टे डालकर हमें घुमाया जाता है, अरब की तपती हुई ज़मीन के ऊपर हमें लेटा लिटाया जाता है, चट्टानों को हमारे सीनों पर रख दिया जाता है। बादशाह हम उस नबी की बात को मानते हैं तो ये लोग हमारे मुखालिफ हो गए। बादशाह ने कहा हल मम्मा का, क्या तुम्हारे पास वो चीज है जो वो नबी लेकर आए हैं? क्या कहते हैं वो नबी, कौन सा कुरान लेकर आए हैं, कौन सी किताब? तो हज़रत जाफर ने उस मौके पर ये सूरत पढ़ी थी, सूरह मरियम, काफ़ा या आइन साद ज़िक्र रहमत रब्बिक अब्दहु ज़करिया इज़नादा रब्बहु निदाअन खफिया, और सूरत पढ़ते चली गए। बादशाह की आंखों से आंसू रोने लग गए, आंसू निकलने लग गए। रिवायतों में लिखा है कि बादशाह और बादशाह के पादरी इतना रोए कि उनकी दाढ़ी तर हो गई। जानते थे कुरान हक है, ये बात हक है जो ये कह रहे हैं, रोने लग गए। बादशाह ने कहा अल्लाह की कसम ये कलाम और जो हज़रत ईसा लेकर आए थे वो तो एक ही चराग से निकला है, एक ही नूर से निकला है, मैं तुम्हें इनके हवाले नहीं कर सकता, तुम यहाँ जब तक चाहो रहो, सहाबा से कहा और उनको वापस कर दिया। ये सन 5 के अंदर वाक़ आता है, और भी इस तरह के वाक़ सन 5 में हुए, इंशाल्लाह इन हफ्ते बाद आएगी।